बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट कालीठू राज्य में कमिबो ताती 22 रु बढ़िबो वर्षार विस्तृति आउपेटे 24 घंटे घूर्णिझड़ नहीं सतर्क सूचना जारी कला पानीपाग विभाग जानिबा संपूर्ण डिटेल्स इनफॉरमेशन ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पाउछंती आपनकर संग साथी मान को वीडियो को शेयर करनियतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ए चैनल ले नुआ ही वीडियो देखछंती पूर्व केबे भी सब्सक्राइब करनाती तबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुवा बेल आइकन को बजे रखतातु तबे उपकूल रे मेघुआ पाग तात्रे लागिवो ब्रेक कालीठू प्रबल ग्रीष्म प्रभावरू मिलिबा मुक्ति 2 दिन पर्यंत 3 रु 5 डिग्री ताती कमी पारे आईएमडी रो पूर्वानुमान कालीठारू पाग बदलबाकू थिबा बेले 22 रु बढ़िबो वर्षार विस्तृति राज्यर अनेक स्थान में हालकारु मध्यम धरणर वर्षा सहित किछि जिल्ला रे प्रबल वर्षार संभावना रही तेबे 22 तारिख में किछि जिल्ला रे प्रबल रु अति प्रबल वर्षा हेबो। आज राज्य में सामान्य ह्रास पाइछि ग्रीष्म प्रभाव दिन 11:30 सुधा झारसुगुड़ा रे सर्वाधिक 38.8 डिग्री तापमात्रा रेकर्ड कर जाइछि। संबलपुर रे 37.6 डिग्री हीराकुद रे 37.4 डिग्री और चांदबाली रे पारद 36 डिग्री रेकर्ड कर जाइछि। फल प्रबल तातीरू लोकंकु सामान्य आश्वस्ति मिली आउ सेपटे आसंता 24 घंटा मध्य राज्यर केन्दुझर मयूरभंज बालेश्वर भद्रक जाजपुर ढेंकानाल अनुगुल केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर कटक खोर्धा पुरी नयगढ़ कंधमाल कलाहांडी गंजाम गजपति रायगड़ा कोरापुट और मालकानगिरी प्रभृति 20टी जिलार केतेक स्थान में भयंकर कालबैशाखी सह घूर्णिझड़ किंवा वज्रपात होबार संभावना रही भारतीय पाणीपाग विभाग भुवनेश्वर स्थित आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर आकलन कर दृष्टि रखी यह समस्त जिला को येलो वार्निंग जारी कर वज्रपात समय लोकों पाणीपाग पर नजर रखी सुरक्षित स्थान में आश्रय नेबाकू परामर्श दि समय मध्य ट्विन सिटी भुवनेश्वर और कटक और यार आखपाख अंचल में संध्या किंवा राति सुधा वज्रपात होबार संभावना रही।